आज की शुरुआत हो रही है आउटडोर बार से। सुबह हो रही है तो सेटअप करना था बाहर का सेटअप कर दिया। राहुल चल लग गया है वहाँ सेटअप कर रहे हैं इंडोर बार पे, तो मैं आउटडोर बार पे सेटअप करूँगा। ये लगी है दारू की बोतलें कुछ, और बाहर सेटअप हो चुका है। अंदर चलते हैं अब राहुल के साथ, थोड़ा काम वाम करते हैं, गाने साइज काटते हैं। ये हमारा काम, ये हमारा अजय भाई, ये हमारा यूट्यूबर वीडियो बना रहा है। हम अभी काम कर रहे हैं, थोड़ा बिजी है। अगले वीडियो में मिलते हैं गाइस। ये चल रहा है बाहर काम, सुबह बहुत काम होते हैं। अंदर चलते हैं। ये बाहर देखो हो गया है पूरा ओपन, और अब चलते हैं उस बार पे राहुल के साथ। मिनटें निकालना पड़ रहा है। ये देखो यहाँ काम चल रहा है, अभी कोई नहीं है और राहुल थोड़ा काम कर रहे हैं। ब्रेक राहुल और मैं, और कैसा ब्रेक हो रखा है राहुल और मुझे ही पता है। बहुत खतरनाक ब्रेक हो रखा है, मॉर्निंग टू नाइट। अंदर हंस रहा है और जा रहे हैं रूम के लिए। अब देखते हैं कितने बजे मिलते हैं, 8 बजे मिलते हैं या 6 बजे मिलते हैं वापसी। रूम से निकल गए हैं राहुल और मैं, थोड़ा मार्केट से जा रहे हैं और टाइम हो चुका है 8 बजने वाले हैं। 8 बजे से पहले पहुंचना होगा वहाँ, तो सीधे बाहर पे मिलते हैं। ट्रैफिक देखो ऐसे पार कर रहे हैं लोग, दौड़ के सिग्नल मिल रहा है कितनी। अब बुलाए इधर जाना है, मैं फटाफट चलते हैं। ये वाला खुला और ये वाला भी खुल गया। अब यहाँ से बाहर करने के लिए इसकी ये देखो मैच चला है लाइव, स्क्रीनिंग लगी है। ये देखो चलते हैं उसके पास, थोड़ा मैच देखते हैं, उसके बाद जाएंगे ऊपर। मामले में सबसे ज्यादा विकेट तो टॉप 3 में से 2 तो इसी टीम के पास है। एक तरफ बोल्ट है, तीसरे नंबर पे दीपक चाहर है। बिल्कुल रन बॉल के बाद वो चीट कोड है बाबरे में विकेट चटकाने के लिए। स्लिप भी रखी, अच्छा शेप करते हैं, ये डालेंगे फुल लेग फर्स्ट स्टंप पे। पहले रन और ऐसे स्पेन में ज्यादातर देते और आगे बढ़ के चले पीछे। और बतौर बल्लेबाज आप क्या करें, वो ये सोचे कि मिड ऑफ के अंदर ही रन बनाने और आपका जो की तरफ डाउन द ग्राउंड डाउन द विकेट लेके जाए, जिसके कारण आप वो बॉल हेड पे लगने से बचा सकते हैं। और ये जानते भी है कि इनके 2 प्रोटेक्शन जो दिया हुआ है वो डीप स्क्वायर लेग है और डीप फाइन लेग है। ऑफ साइड पे कोई फील्डर बाहर की तरफ है नहीं। इस बार तो कदमों का इस्तेमाल किया है, ऑफ साइड के ऊपर से वो आखिर मारा है शुभमन गिल ने। ऊपर से ज़्यादा तो नीचे भीड़ है। देखो राहुल आ गया मैच देख के आ गया मज़े लेते हुए। ये देखो कितने नीचे बहुत ज़्यादा लोग हैं यहाँ। ये देखो चावल और दाल, प्याज काट के रखा है और नींबू, तो खाते हैं फिर अमित लोगों को भेजते हैं बाहर से। ये आए हैं बाहर वाले बार में, ये भी है आज। ये देखो अभी मौसम बढ़िया हो रखा है, कौन चला रहा है अंदर देखो, ये है मज़े इसके ना यार। ये देखो अब होगा रात, ये यहाँ भी लगा रहे हैं और राहुल लोग अंदर वाले बाहर से।
जा रहे हैं राहुल हॉल में, 12 बज चुके हैं और आज का फायर शो देखा होगा, बहुत तगड़ा था। तो बस रूम को जा रहे हैं और मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में।